मौका मिला यहाँ ग्रांट्स पेश करने को सारे मेंबर्स का जिन्होंने बात की। हकीकत में जब मेंबरान बोल रहे थे तो काफ़ी वो चीज़ें जिन पर शायद बैठकर नज़र ना पड़ी हो तो उनकी अक्कासी हुई, उन पर नज़र पड़ी। और हकीकत तो ये है कि हम मिनिस्टर होने के नाते एक हमारे पास अमानत के तौर पर ये पोर्टफोलियो होता है और ये गरीबों का महकमा है जिसमें जो गरीब लोग हैं उनको सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा मिलता है। मैं आपको बताऊं कि मैं कोई क्रिटिकल नहीं हो रहा हूं, ना मैं होना चाहता हूं, लेकिन जो चैलेंजेस हमारे सामने हैं उनको मेंबरान के सामने पेश करना चाहता हूं कि जो लेगेसी में मिला है पिछले 50 साल 70 साल में, पिछले 5 साल या 6 साल की बात नहीं कर रहा, कि जब देखा कि मैरिज असिस्टेंस की ये बात कर रहे थे। अब मैरिज असिस्टेंस के लिए जो दुल्हन थी, जो शायद गरीब थी इसलिए हमारे पास आती थी कि हमें असिस्टेंस चाहिए, उसको उस दुल्हन को जाना पड़ता था जज के पास कि आप एफिडेविट लिख कर दो कि आपकी शादी कब है। जो विडो पेंशन के लिए जाती थी उसको जाना पड़ता था एसएचओ के पास कि वो आपको लिख कर देगा कि वो विडो है या नहीं। मैं मेंबरान को, ऑनरेबल मेंबर्स को बोलूं कि हमने इनमें अवर हम्बल कैपेसिटी डिपार्टमेंट ने वो सब चेंज कर दिया। खुद दुल्हन बोलेगी उसकी शादी कब है और गांव के 2 बंदे जो हैं वो सर्टिफाई करेंगे, कोई जज के पास आना चाहिए। जहां तक जो विडो है उसको भी गांव के 2 बंदे सर्टिफाई करेंगे, सेल्फ सर्टिफिकेशन वो खुद करेगी और 2 बंदे गांव के सर्टिफाई करेंगे कि हाँ ये विडो है, वो हमारे लिए काफी होगी। फिर उसके बाद जो प्रोसीजर्स हैं ये पिछले 50 साल 60 70 साल से प्रोसीजर्स आते रहे और हमने भी जब देखा अब आंगनवाड़ी 30,000 है। इट इज वर्चुअली इम्पॉसिबल टू मॉनिटर एवरी सिंगल आंगनवाड़ी कि वहां चावल कितना आया, कितना खाया। इट्स वर्चुअली इम्पॉसिबल कि जितना भी ये गवर्नमेंट का महकमा है, हम 1 रुपया भी दें चाहे 100 रुपया कागज पर लगे, लेकिन कागज वागज पूरा लेकर फिर 1 रुपया देते हैं। इसमें सर मैंने ऑनरेबल स्पीकर सर पिछले बार जब हमने ग्रांट्स पेश की थी फिर थोड़े हालात खराब हुए, लेकिन उसका ऑर्डर पास हुआ है सोशल वेलफेयर कमिटीज का। मैं चाहता हूं कि ऑनरेबल एमएलए बल्कि समझ लें वो अच्छी तरह से, बिकॉज हमारे डिपार्टमेंट समझता है दैट इट विल बी अ रेवोल्यूशन। हमने सारा अपना डेवोल्यूशन कि इस कमेटी के होने के बाद जो अप्रैल 2017 के बाद सारा महकमा उनके पास जाएगा। अगर मैं भी खत दूं किसी को एज मिनिस्टर कि इसको पेंशन दो, वो नहीं होगा क्योंकि कमेटी का लिखा नहीं होगा। कमेटी गांव की होगी, हर गांव में जो कमेटी बनेगी आंगनवाड़ी 2017 अप्रैल से सब सेंट्रल परचेज बंद हो जाएगा। वही कमेटियां, ये पैसा उनके पास एडवांस राउल में जाएगा, वो लोकल दुकानों से खरीदकर बच्चों को फ्रेश खाना खिलाएंगी। ये सेंट्रल परचेज सब बंद हो जाएगा। मैरिज असिस्टेंस ये काउंसिल जो कमिटीज हैं ये लिस्ट दे देंगे, ओल्ड एज पेंशन यही लिस्ट दे देंगे, और इस वक्त जिसको हम वीड आउट बोलते हैं कि ये सारे लिस्ट हम इनके सामने रखेंगे। क्योंकि एक हकीकत है, लगभग हमारे डिपार्टमेंट का मानना है 15, 20, 25%, मैं इनफॉर्मल बोल रहा हूं, कोई हमारे पास इसकी सर्वे तो हो नहीं सकती है, वो लोग बेनिफिट ले रहे हैं शायद जिनको या कोई जिंदा नहीं है, कोई 2-2, 3-3 बार लिस्ट में शामिल हो चुके हैं। सो दीज कमिटीज इसको टू मेक देम सक्सेसफुल, द लोकल रिप्रेजेंटेटिव आवर ऑनरेबल एमएलएज हैव द रोल। कॉन्सेप्ट कोई कितना भी अच्छा हो, if it is not implemented well, it will end up in failure. Not only does it end up in failure, लेकिन कोई भी future endeavor, anybody tries, he will say ये चलता नहीं। But reality is that this government has devolved social welfare activities to the people of Jammu and Kashmir at village and mohalla levels. They will take decision who is poor. They will decide in their village that who deserves benefits from the social welfare department. So ये है। दूसरा, मैंने एज एमएलए, उससे पहले एज अ पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव, वन ऑफ द वर्स्ट थिंग्स दैट वी सी कि जब गुर्बत, जब एक गरीब इंसान के घर डिजीज, गॉड फॉरबिड कैंसर, किडनी प्रॉब्लम, हार्ट प्रॉब्लम, वी टॉक ऑफ 1,000 रुपीज, बट टिल डेट नोबडी हैज एवर थॉट कि ये गरीब जाएगा कहां। इवन इफ ही गोज टू गवर्नमेंट रन हॉस्पिटल्स, वो बोलते हैं प्रोसीजर का तो पैसा नहीं लेंगे, लेकिन आपसे हम जो उसमें औजार लगेंगे उसका पैसा ले लेंगे। अगर स्टेंट्स का, कोई चीज का, किडनी कैंसर 3 लाख 4 लाख 5 लाख, और हमारी बीपीएल पॉपुलेशन,
या कोई भी सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन कवर्ड नहीं है। व्हाट द ट्रेडिशनल सिस्टम वाज, वो हमारे पास आते हैं, हम उनको बोलते हैं आप डीसी के पास जाकर लिखवा लो, आप गरीब हो। वो बेचारा 10 दिन वहां जाता है एंड नॉर्मली देन वी गिव अ लेटर फॉर द चीफ मिनिस्टर्स रिलीफ फंड। मोस्ट लाइकली जब तक वो डीसी साहब से चिट्ठी लाया वो मर गया होता है। हमने एक प्रपोजल बनाया विच वी डिस्कस्ड विद द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, फिर उन्होंने बोला आप इस टाइप का प्रपोजल बनाओ। Now we'll send it to concurrence for finance, to the finance department. First time since 1947, this government will introduce a state health insurance scheme for below poverty line families. उनके पास कार्ड होगा, कोई एमएलए के पास आने की जरूरत नहीं, कोई डीसी के पास जाने की जरूरत नहीं। हमारा जो गरीब बंदा होगा जेब से कार्ड निकालेगा और अपना इलाज लगभग 5 लाख रुपए तक खुद करवाएगा। फिर उसके बाद प्रोसीजर्स जो मैं बता रहा था अभी काउंसिल्स की, ऑल प्रोसीजर्स ओवर। जिसको सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के की कोई भी मदद चाहिए, न उसको पटवारी के पास अब जाना है, न तहसीलदार के पास 2017 अप्रैल के बाद, ना डीसी साहब के पास। अपने गांव से लिखवाएगा, वहीं से उसका जो है ही विल हैव टू स्टार्ट द प्रोसेस, उधर ही एंड भी होगी प्रोसेस। और उससे एक देखिए, जैसे ऑनरेबल मेंबर बोल रहे थे, एमएलए साहब बोल रहे थे, ऑनरेबल मेंबर असेंबली साहब बोल रहे थे कि जी पेंडेंसी है। रियलिटी इज दैट वी आर अ वेरी पुअर स्टेट। वो एक इट्स अ रियलिटी विच स्टेयर्स इन योर फेस व्हेन यू आर इन दिस डिपार्टमेंट। ये स्केर्स रिसोर्स में कितने गरीब लोग हैं जो नीडी हैं, डिजर्विंग हैं, बट यू जस्ट डोंट हैव एनफ मनी टू पे देम। और हाँ, फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं, ही इज ट्राइंग हिज बेस्ट, लेकिन दैट इज हाउ इट इज टुडे। अब जैसे बाल आश्रम, वी सैट इन द डिपार्टमेंट एंड थॉट व्हाई बाल आश्रम, व्हाई ऑर्फनेज। 11 जम्मू में हैं एंड आई थिंक 15 और 16, आई डोंट नो द एक्चुअल नंबर्स, 11 या 12 उधर हैं कश्मीर में। एंड इवन इफ यू गो देयर, you don't need to read it's a bal ashram, it looks like a bal ashram. So we've thought, why not close all of them and instead have one proper boarding school, a proper boarding school. हम 11 क्यों रखें? So अब उसके लिए हमने ये सोचा है कि CSR को अप्रोच करेंगे, फंड्स प्राइवेट पार्टीज के हम पर्सनली जाएंगे, आपको भी रिक्वेस्ट करेंगे। गवर्नमेंट जो इस वक्त पैसा दे रही है वो भी काफी है, वो भी उसमें लगाएंगे। लेकिन जब तक हम ये बनाएं immediately in the next 6 months, because आप लोग भी पावर में रहे, you know, to convert an idea into a note it takes 6 months, it has to go through reams of bureaucracy, but we will try कि हम rental premises ले लें, इन सबको इकट्ठे करें, एक जगह monitorable है, and rather than sending them to different schools, let us give them that environment of a boarding school. So that we are trying, वो हम इसमें करने। दूसरा CSR हब, मैंने पिछली बार बोला था, we got in touch with some of the top जो authorities हैं on CSR, उनने हमें सजेस्ट किया, and I'll read what they wrote this for me, that an autonomous institution or CSR hub, Society for Preserving Dignity and Promoting Inclusiveness, has been conceived to facilitate efficient delivery of the department's mandate. It will act as a support institution and advise the department and to its core mandate effectively and efficiently. ये बेसिकली एक सोसाइटी बनेगी जिसमें सिविल सोसाइटी से लोग होंगे, डिपार्टमेंट का एक क्रेडिबिलिटी, एक जो ब्रांड है वो साथ होगा। बट व्हाट दे हैव सजेस्टेड इज दैट CSR ठीक है, there is the skies are the limit if you want to go for CSR, but you employ professionals and put a certain, अगर 100 रुपया आपने जमा किया तो 5 रुपया या 6 रुपया उनकी नौकरियों के, उनकी सैलरीज के लिए आप रखें, एंड क्रिएट अ सोसाइटी, मेक पर्सनल प्रेजेंटेशंस। आई विल पर्सनली गो मेक प्रेजेंटेशंस, हमारे यहाँ जो ऑनरेबल मेरे साथी हैं वो जाएंगे, वी कैन सीक योर हेल्प। दिस इज अ कॉमन कॉज दैट वी विल रीच आउट टू द कॉर्पोरेट सेक्टर कि ये हमने एक इंस्टीट्यूशन बना लिया है, इसमें ट्रांसपेरेंसी है, इसमें अकाउंटेबिलिटी है, आप इसके लिए जो है डोनेशन करें, डोनेट करें। सो विल क्रिएट अ सोसाइटी टू डू ऑल दीज थिंग्स। ये जो दूसरा हमने हमारा ये दूसरा, जैसे अभी बात कर रहे थे CDPOs की, we believe there is a grievous mismatch between the organizational structure that is in place and the challenges that the department faces.
तो एक तो हमने डिपार्टमेंट लेवल पर एक कमेटी बनाई है टू सजेस्ट, जैसे हमारा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर होते हैं वो अंडर सेक्रेटरी पोस्ट के होते हैं, जबकि हमारे जो डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ऑफिसर होते हैं वो एडिशनल सेक्रेटरी के पोस्ट होते हैं। सो डू वी नीड टू मर्ज द टू? और सीडीपीओ जैसे अब आईसीपीएस आ रहा है, उसमें वी सेड कि जितना भी आईसी डीएस का स्टाफ है विल गिव देम ड्यूअल रिस्पांसिबिलिटीज, बट वी आर सीकिंग द सर्विसेज ऑफ some management consultants who will advise us that what could be the proper organizational structure given today's challenges. उसके लिए भी हम कर रहे हैं, लेकिन इसमें जैसे CDPOs का we have 144 projects, I think 144 और क्या 130 और 144. अब हर प्रोजेक्ट के लिए एक CDPO होना चाहिए। हमारे पास जो GAD डिपार्टमेंट ने दिए हैं वो 80 दिए, 80। ये भी हकीकत है कि मैं जहां का हूं, जिस डिस्ट्रिक्ट का, वहां एक भी CDPO नहीं है, वहां काफी प्रोजेक्ट्स हैं। सो व्हाट वी हैव डन इज 1:2। आई थिंक लिस्ट तैयार है। They have been asked to get in touch with the local MLAs, the local representatives. 1:2. So no project, only 2 projects can be now seen by 1 CDPO. पहले क्या था, किसी के पास काफी जगहों पर एक, फिर 4-5 का एक। So once this list is out, I don't think you'll have a problem. At the maximum, 1 CDPO will have two projects, not more than, and that too which are next to each other. ये नहीं कि एक का यहाँ और वहां का, that has been taken care of. Pending cases, again as I told you कि जो हमारे पास बजट होता है, उसी में से हम जो कम होता है कोई नए को लाते हैं। बट आफ्टर सोशल वेलफेयर काउंसिल्स, आई थिंक वी माइट एटलीस्ट 20 से 25% लोग अंदर नए घुस सकते हैं, बिकॉज वी बिलीव देयर इज अ हाई इंसिडेंस ऑफ पीपल टेकिंग बेनिफिट्स ईदर ट्वाइस और some are not in this world, they passed away, but benefit is still being drawn. उसमें काफी कम हो सकता है, उसमें जो पेंडेंसी है वो कम। अब आधार कार्ड्स का अगेन वाज टू चेक दिस फ्रॉड, तो फिर हमने फाइनेंस डिपार्टमेंट, वी अप्रोच द फाइनेंस डिपार्टमेंट एंड दे हैव गिवन अस टाइम टिल मार्च। अगेन इन आधार अनफॉर्चुनेटली प्रॉब्लम इज दैट वी कैन नॉट गो फॉर एन आधार ड्राइव। इट्स अ सेंट्रल गवर्नमेंट ड्रिवन एक्सरसाइज जिसमें कि देयर इज अ प्राइवेट कंपनी इन्वॉल्व। We can only tell them कि आप जल्दी करें, but till date the finance department has been kind enough, उन्होंने बोला है कि मार्च तक will give you time, तब तक की जो 1000 रुपया पर मंथ का है that will वो तब तक हो जाएगा। अच्छा, आंगनवाड़ी का कोई बता रहे थे मेंबर असेंबली साहब के, we have allowed mutual transfer, पहले म्यूचुअल ट्रांसफर अलाउड नहीं था। इफ 2 आंगनवाड़ी वर्कर्स और एग्रीड कि दैट वो ट्रांसफर करेंगे, वी हैव नो प्रॉब्लम, द डिपार्टमेंट विल, वो भी हमने इसमें कर दिया। अच्छा, स्कॉलरशिप्स की जो आप जितनी भी बात की, वो जो मुझे यहाँ से इनने दे सेंड मी, दे आर मोस्ट ऑफ देम आर ऑनलाइन। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, ऑनरेबल मेंबर अकबर साहब को बता दूं सर, दैट इज इट हैज टू बी, दे हैव टू गो टू अ डॉक्टर, because that is one thing where they will have to go to a doctor or a government servant, but otherwise I assure you in all other forms of social security they won't have to go to anybody, but ये है कि fast करें। मैं ये चाहूंगा कि अब चीफ मेडिकल ऑफिसर के बजाय अगर डीएमओ को ही रखा जाए, that's a yes, जिससे आसान हो जाए। जो वुमेन्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, I can say on the floor of the house, is doing wonderful work. गांधरबल के हमारे ऑनरेबल एमएलए साहब हैं, शायद गांधरबल में मे बी इम्प्रिंट कम हो, बट ओवरऑल वी वेरी प्राउड ऑफ द वर्क दैट वुमेन्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन इज डूइंग। नहीं, ये दूसरा, ये फाइनेंसिंग है। दिस इज वन ऑफ द कॉर्पोरेशन जहां पैसा दे बीन एबल टू रिकवर द मनी, दे डूइंग, हाँ ये वो वाला कर रहे। फिर एलिगेशन ऑफ करप्शन बाय एमएलए गांधरबल साहब, वी विल लुक इनटू इट, आई एम श्योर विल टेक, अगर ऐसा कुछ हुआ। बस छोटी सी है, ये जो ऑनरेबल मिनिस्टर साहब ने कहा कि वर्कर्स की हम म्यूचुअल ट्रांसफर्स नहीं अलाउ करते थे, ये ठीक है, अभी कह रहे हैं कि हम अलाउ कर रहे हैं मिनिस्ट्री लेवल पे, लेकिन फिर इनको जो है वो जो एड निकलता है स्पेसिफिक एरियाज के लिए, उसमें इनको जो है एड में अमेंड करना पड़ेगा, अदरवाइज इट इज नॉट डन कि ये जो वर्कर लगता है ये तो स्पेसिफिक उस एरिया के लिए लगता है। फिर म्यूचुअल का अगर आप सजाद साहब इफ यू वांट टू ओपन द गेट, फिर तो ये खुला खाता हो जाएगा। ये इंफॉर्मेशन में आप
म्यूचुअल इफ देर आर टू हाँ शादी किसी की कर देते हैं ये ठीक है शादी वगैरह इसमें भी हम अपनी पॉलिटिक्स झाड़ते हैं मतलब मैं आप नहीं आप फिर ऑफेंड हो जाते हो मतलब मिसाल के तौर पे ये है एक कहीं जेन्युइन हो लेकिन उसको ऑथराइज कौन करेगा हु इज गोइंग टू गिव द सर्टिफिकेशन द डिपार्टमेंट द एमएलए और हु डिपार्टमेंट ऑफ कोर्स नो वो तो डिपार्टमेंट ही ऑफ कोर्स देगा देयर इज अ ये सो दीज द I would want to assure the House that we'll try our best. It's a very uphill task. There are massive challenges. We are a very poor state, but hopefully, and I thank you. You all have been, I think, very benevolent the way you talked. I thank you for that. But I'll put something about the Tribal Affairs Department. देखिए, Tribal Affairs Department का I have a fair idea. Honorable सरवरी साहब कह रहे थे ये थोड़े नाराज हैं. I don't think कि कोई भी जो एलोकेशन हुई है फंड्स की इट इज बीन ऑन द पार्टी लाइन इट इज बीन स्ट्रिक्टली कोई प्रोजेक्ट पहले आ गया एंड दीज आर नॉट कन्फाइंड टू वन विलेज ये क्लस्टर विलेजेस है और एक चीज आपको बता दूं कुछ पैसा कहीं भी आए चाहे वो नॉन कांग्रेस या नॉन एनसी फॉर एग्जांपल अगर आपका सच हुआ वो भी तो अपने ही लोग हैं ये देखिए कि 54 करोड़ पहले आता था इसको इट्स गॉन अप टू 170 करोड़ मैसिव फंड इन्फ्यूजन एंड इवन उससे भी ज्यादा जाएगा Leh and Kargil, both these districts are 100% tribal. Why is it? There's no Eklavya school has been opened in Leh, whereas district with 10% population you given an Eklavya school. This is gross injustice. तो करगिल में दिया है टू स्टार्ट ऑफ करगिल में दिया है तो अगर लेह में भी आएगा हाँ but Kargil is part of the Kargil is a separate district. 60% वाले को आपने नहीं दिया 2% वाले को Leh is a separate district. Kargil is a separate district. I welcome Eklavya school to Kargil at the same time. Leh also has 100% tribal population. Therefore Leh also deserves the Eklavya school. because ये चार ही थे दो ही थे हाँ तो इसलिए you see in tribal affairs model village तो किए हमने I'll tell you centrally sponsored from 45 crores in 2015-16 to 98 crores now state funding from 50 lakhs to 50 crores to 23 crores 56 posts have been created to give it a proper shape of an institution the enhancement of intake capacity of hostels from 2125 to 4000 इसमें नए 14 new hostels have been upgraded or they've been made enhancement of diet uniform charges from rupees 50 to rupees 100 per day then the Eklavya model school ये intake of 450 students each though funds have been released in full at 24 crores 2 new Eklavya model residential schools will be taken up very soon 30 crore has been earmarked for the focused area of education by constructing new classrooms, smart classrooms, e-classrooms and delivery of high quality services to the students of tribal community. Rupees 20 crores earmarked for health sector in tribal areas. Cluster model approach, 10 crores, yes, but it doesn't confine to one village, it's 10, 15, 20 villages over, and a good concept, and a good concept. Establishment of milk villages, 2 crore rupiya for milk villages. Renewable energy, 2000 solar lights, फिर smokeless chula, skill development, and this skill development is not the typical, they have to, if they go for training, the money to that skill developer will be paid only after 6 months, that he is interned or worked somewhere. So this is, job placement is guaranteed. Tribal Research Institute, at the cost of 3.5 crores. And again, an amount of rupees 20 lakhs has been earmarked for IAS, KS coaching of tribal students, wherein they will be provided rupees 1.25 for fees and books per month. Again, a very tribal Bhavan museum, or forest department ko 2.5 crores for construction of shelter sheds. So these are some of the measures that the government is taking. And I extend my thanks once again to the members here. And it is my humble submission that they retract the cuts and allow the motion to pass. Thank you.
अब मैं मुतालबा ज़र नंबर 18 पर वोट लूँगा। और सवाल ये है कि 31 मार्च 2018 को ख़त्म होने वाले माली साल के दौरान मुतालबा ज़र नंबर 18 जो प्रपोज किया गया है कि निस्बत अखराजात को पूरा करने के लिए वह रकूम जो फहरिस्त कार में मुंदरज रकूम से तजावुज़ ना करे, हुकूमत को अता की जाए। जो ऑनरेबल मेंबरान इसके हक़ में हों वो हाँ कहें, जो खिलाफ हों वो ना कहें। मुतालबा ज़र नंबर 18 पास हुआ। इसके साथ ही आज की कार्रवाई खत्म होती है।